नंबर 1, अगर ड्राइविंग के दौरान सेल्फ स्टार्टर से संबंधित कोई समस्या आती है, जैसे कि गाड़ी बीच में बंद हो जाती है, तो तुरंत रोड किनारे पर गाड़ी रोकें और समस्या को समझने की कोशिश करें। इंजन के पुर्जों को समय समय पर चेक कराएं। इसमें एयर फिल्टर, स्पार्क प्लग और अन्य महत्वपूर्ण हिस्से शामिल हैं, जो इंजन की सुचारू कार्यक्षमता को बनाए रखते हैं। नंबर 2, जब आप गाड़ी स्टार्ट करें तो इंजन की आवाज को ध्यान से सुनें। अगर इंजन से कोई असामान्य आवाज आ रही है तो इसे अनदेखा न करें। यह किसी इंजन या स्टार्टिंग सिस्टम की समस्या का संकेत हो सकता है, जिसे ठीक करवाना जरूरी है। अगर इंजन सही ढंग से काम नहीं कर रहा है तो कार की परफॉर्मेंस पर असर पड़ सकता है। नंबर 3, अगर मौसम बहुत ठंडा है तो गाड़ी को स्टार्ट करने से पहले कुछ सेकंड रुकें और इंजन को गर्म होने दें। सर्दियों में इंजन के अंदर के ऑयल गाढ़ा हो जाता है, जिससे उसे सर्कुलेट होने में समय लगता है। इंजन को थोड़ा समय देने से उसकी लाइफ बढ़ती है।